दिखा दे बन जी पानी दिखाते तो के छत वाले बना था यह है पीपल का पेड़। बाका लाले वो धड़ा ओ ये अर्जुन का पेड़ है, देखिए। उड़ाला पेड़ लगल टाके पड़ी है कोना ढल करो ये अमूर्ची का पेड़ है। मतलब मिल तो चाले रहता था। ये आम का पेड़ है। कहाँ से? टलिया एक खरीदारी होला है स्क्वायर एरिया में और अलग हल्का पातर ले आवा भारी हो जाई वही के लुझा दे। रुक जा लकड़ी लगा ले तो वीडियो बना ले कर गाड़ी फोटो ना खींचा बा जब गाड़ी पातर बा ना लगा दो ये लगा दो धसावा एक धसावा बस यही खड़ा हुई है। बानी का रहे तो होगा मट्टी नहीं डरबो बानी पड़ी कर लाई पापा नहीं रसरी धागा क्या बात है अबे ये क्या करता हम नहीं समझ पाते जा अंदर छा रहा जला गर्मी में घाम नहीं लगता हमके घाम लगता हमारे तो काम बात करते नहीं चलो घाम लोगन छाए तो आगे कहाँ काम लगा था तू छाए वाला एक बार नजर में देख लो हमको जी नहीं पेड़वा ऐसे कहनी का जुट्टा मुझसे कही पोखरिया देवे नहीं कर जाना था ऊपर मोगी आई कहते फिर इसी आई अरे बनौले रहनी है बच गई ना तब हम सोचल नहीं कि और जीती हो कि जीत गई ली ना कर रहे जानला मोर दे उठावा जेके देबो उहे जीती की कैसे रे सर त नहीं ओकर में ररिया बड़ा बनौले रही बाबू मैं तो बच गई ना ते फरमा ना बनौले थी ना बतिया कइले रहना हां दे में हनाई देना वो दिन में तुरंत गई तुरंत मार देले रहती उनके आ एक जन नहीं मरती पूरा सबके लाइनिया से काटक चल जाती एकदम हम बहुत पागल आदमी है हम जब कोई दिन ना कुछ हो जाए हमारी जान चल जाए लेकिन हम करे नहीं अभी हमारे जैसे आदमी नहीं मिले बैठे हैं तो कहीं कहीं हो कहीं घूम ले वो अब से जब तार जिंदगी ले चला हम सीधा करो ए मत हुआ तनी हुआ अपन पास जब बैठ जाई मटिया उन अपना अब उन कोनी के डिजाइन बन जाई जान लो लोहा वाला जलिया तब बहुत जमत है जा पानी एक रोज सुबह शाम डाल है नाय में लोहा वाला जलिया जन लगोले माने ई रह तब बहुत जमत गोल गोल मार तो नहीं हो आ छोड़ दे इनका बाजू कम साल 1.5 साल ये नहीं वो बोलत है ना रह तब कनी सारे नहीं माने रहे तो ये समर तो कैसे काम चलाए के बाद 50 गो खर्चाई रखत हो ए मतलब कहानी सार अब इन कहानी रह तब के कहीं अब्बा बोलबे इतना मार मारत तो के जहाँ टूट के बाला नहीं लगत हमसे बातचीत करे ढेर अर्जुन फूल मानो कौन की सारे पकड़ नहीं बोलेगा वीडियो मावल करता हूँ जान दस चाकू लेगा भाई ये ना देखा चाकू अमन ए भाई ना निकल रुकला चनी ए भाई ए छोटिया चाकू देता फेंक ला अरे ला इनमें चाहत पेड़ लगा सके ना कौन चीज के पौधा दिया गिरा के
जितना पेड़ लगल बा मन न एको पसरी नहीं है। अइया खाली अमुआ पर पसरी है तो तनी मनी एको नहीं पसरी ना जान लो। कौनो 10 साल के नीचे पसरी ना है इतना जान लो। तोरे हम कहाँ से पहुँच जाए 10 साल में। 10 साल में हम कहाँ से कहाँ पहुँच जाए ना पहुँच जाए। तन तक बहनिया कच कच फोटो खींची है तन तक बहनिया। 1 मीटर है ना है। हाँ 1 मीटर। चार और बाकी गाड़ी के